क्या आप जानते हैं खदानों में काम करने वाली बहुत सी मशीन ऐसी होती है जिनमें टायर नहीं लगाए जाते। किसी किसी को टैंक की तरह बेल्ट से चलाते हैं। वहीं कई मशीन तो ऐसी होती है जिनको हाइड्रोलिक जैक से उठाकर आगे बढ़ाया जाता है, जो इंसानों की तरह अपने पैरों पर चलती हुई नजर आती है। लोहे के टायर की वजह से इनको सड़क पर भी रबड़ के टायर डालकर चलाना पड़ता है। तो आखिर इनमें रबड़ के टायर ही क्यों नहीं लगाए जाते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जिन एक्सकेवेटर में टायर की जगह बेल्ट होते हैं वो ट्रक पर भी आसानी से चढ़ जाती है, जिससे इनको ट्रांसपोर्ट करना बहुत ही आसान हो जाता है। साथ ही पहाड़ों पर खुदाई करते समय कीचड़ और पत्थरों में भी नहीं फंसती है। वहीं कुछ एक्सकेवेटर मशीन से ज्यादा वजन उठाने के लिए इनको आकार में इतना बड़ा बना दिया गया कि ये खुद का वजन ही नहीं संभाल पाती थी। इसीलिए इनको किसी भी तरह के टायरों पर चला पाना नामुमकिन था, जिसकी वजह से इनमें हाइड्रोलिक पैर लगाए जाते हैं।